दोस्तों क्या हो गया है आप लोगों को यार। अब मुसलमान हो के बातें कैसी कर रहे हैं हम। दोस्तों मैंने अभी कल और दोपहर भी एक दो वीडियो डाले थे ऐसे सऊदी अरब को लेकर, काबा शरीफ के पास जो तवाफ़ चिड़ियों ने किया था, एक वो वीडियो डाला था। उससे पहले भी एक मैंने वीडियो डाला था जिसमें बताया था कि तवाफ़ अभी बंद कर दिया गया है। तो उस पर बहुत सारे लोगों के, जो मुसलमान लोगों के, हमारे भाइयों के कुछ ऐसे कमेंट आ रहे हैं जिसे देख के मैं हैरान और परेशान हूँ यार। कैसे कैसे आप लोग कमेंट कर रहे हैं। कि आपको अल्लाह के ऊपर से भरोसा उठ गया क्या। लोग कह रहे हैं कि अब क्या होगा हमारा। बहुत सारे लोग ऐसे कमेंट कर रहे हैं कि अब हमारा क्या होगा जब अल्लाह के घर में ही हम सेफ नहीं रहेंगे। अल्लाह का घर बंद हो चुका है, कोरोना वायरस अल्लाह के घर तक पहुंच चुका है। और एक साहब कह रहे हैं कि सऊदी सरकार ने बहुत बुरा किया है ये बंद करके, अब मुसलमानों को अल्लाह पे भरोसा नहीं रहा। बताओ कैसी कैसी बातें ये लोग कर रहे हैं कि मुसलमानों को अल्लाह पे भरोसा नहीं रहा। अब होगा क्या। मुसलमान होके बड़ी अजीब अजीब बातें कर रहे हैं। मेरे पास जो कमेंट आ रहे हैं मैं उन कमेंटों को देखकर परेशान हूँ कि कैसी कैसी बातें मुसलमान होके आप लोग कर रहे हैं। कोई गैर मुस्लिम करे तो एक बात भी है, और कर रहे हैं गैर मुस्लिम बहुत सारे कि अब अल्लाह भी सेफ नहीं है माज़अल्लाह। बहुत सारी अजीब शजीब बातें गैर मुस्लिम कर रहे हैं, लेकिन आप लोग तो ऐसी बातें ना करें। और जो लोग ये ऐसी बातें कर रहे हैं, जो गैर मुस्लिम या जो मुसलमान ऐसा सोच रहे हैं ना, मैं उनको एक बता दूं कि फर्स्ट फ्लोर पर तवाफ बंद किया गया है। फर्स्ट फ्लोर जो है उस पर तवाफ बंद किया गया है, वो भी ईशा की नमाज से लेकर सुबह 4 बजे तक। क्योंकि वहां पर कुछ काम हो रहा था, इस वजह से बंद किया गया है। कोई कोरोना वायरस की वजह से कोई या किसी बीमारी के डर से बंद नहीं किया है। सऊदी सरकार ने किसी के डर से, किसी बीमारी के डर से बंद नहीं किया है। मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं कि जिस जगह पर जाकर मुसलमानों को शिफा मिलती है उस जगह पर कैसे कोई बीमार हो सकता है। फर्स्ट फ्लोर पर कोई काम चल रहा है, इस वजह से तवाफ बंद किया हुआ है। कल शाम ही अल्लाह की कुदरत आपने देखी होगी, कैसे चिड़ियों ने वहां पर तवाफ किया था। अल्लाह कभी अपने घर को बंद नहीं होने देगा। 24 घंटे वहां पर तवाफ जारी है और हमेशा तवाफ होता रहता है। फर्स्ट फ्लोर पर काम चल रहा है, लेकिन सेकंड फ्लोर पर जो है तवाफ जारी है। ऐसा कुछ भी नहीं है, इसे अफवाहें हैं। और आप खुदा के लिए मुसलमान होकर ऐसी बातें अपने दिल में ना लाएं। ऐसी बातें आप दिल में सोचेंगे कि अल्लाह अल्लाह के ऊपर भरोसा नहीं रहा, अब क्या होगा। ये सब गलत बातें हैं, फिजूल बातें हैं। इन बातों पर ध्यान ना दें बिल्कुल भी। ठीक है।